हे गाइस, तो आजकल मैं आई थी अपने घर और मैं गई जंगल और गेस व्हाट, मुझे यहाँ मिला एक सुपर क्यूट ओल्ड पाइन कोन। तो मैं सोच रही थी क्यों ना इस पाइन कोन को थोड़ा आर्ट का मैजिक दे दिया जाए। तो मैंने निकाले अपने पेंट्स और मैजिक ब्रश और शुरू कर दी पेंटिंग। थोड़ा गोल्ड, थोड़ा ब्लू और देखो एक सिंपल पाइन कोन बन गया एक ब्यूटीफुल डेकोरेटिव आर्ट। नेचर एंड आर्ट गिव्स अ परफेक्ट कॉम्बिनेशन। सो गाइस, आप भी जरूर ट्राई करिएगा जंगल या पार्क में जाके कुछ नेचुरल चीज लेकर अपना क्रिएटिव टच देने की। कैसा लगा आपको मेरा जंगल आर्ट आइडिया, कमेंट में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय।